हेलो एवरीवन। क्या आपको सर्दी हो गई है और आप कुछ ऐसा इलाज ढूंढ रहे हैं जो घर पे ही हो सके? तो वो मोदी केयर प्रोडक्ट से पॉसिबल है। कैसे? आपने क्या करना है, स्टीमर में या अगर आप गैस पे पानी रख रहे हैं तो गर्म पानी में आपने जो है ये अमृत शक्ति जो है कैप्सूल डाल लेनी है। ये जेल कैप्सूल की फॉर्म में है, तो आपने इसको पंचर करके और फिर जो है उसी उबलते हुए पानी में या फिर अपने स्टीमर में जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें 1 से 2 कैप्सूल डाल लीजिए और उसका अच्छे से स्टीम ले लीजिए। आपको खुद ही जो है इमीडिएट रिलीफ मिल जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि कितना बेनिफिशियल है। सो गो एंड ट्राई इट आउट एंड लेट मी नो द रिजल्ट्स। और अगर आप और भी ऐसे वंडरफुल प्रोडक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो डू सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल। सी यू।